हेलो दोस्तों, कैसे हो? वेलकम टू द अनदर कूल वीडियो मिस्टर ऑनलाइन 24 एक्शन में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट सनी। तो गाइज आज हम क्या करने वाले हैं? आज मैं आपको एक अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूं बोया माइक की। गाइज अगर आपके पास एक कैमरा है, एक DSLR है या एक स्मार्टफोन है, आप उससे अपनी लाइफस्टाइल की वीडियोस बनाते हो यानी व्लॉग्स बनाते हो, यूट्यूब पर डालते हो या किसी भी तरह की वीडियो बनाते हो, तो आपको ज़रूरत पड़ती है एक बेस्ट HD क्वालिटी ऑडियो की। यानी वीडियो के साथ साथ आपकी ऑडियो भी अच्छी होनी चाहिए, आपकी आवाज़ भी अच्छी होनी चाहिए जो आप रिकॉर्ड कर, तभी सामने वाले पर्सन को देखने में मज़ा आता है। इसके लिए गाइज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही फेमस बोया का माइक, जो कि मैंने यहाँ पर लगाया हुआ आप देख सकते हैं। कॉलर माइक है ये एक, और आपके DSLR में भी लग जाता है और आपके स्मार्टफोन में भी लग जाता है और आपके ये कंप्यूटर में भी लग जाएगा। या फिर इसको आप ऑडियो इंटरफेस में लगाना चाहे तो आपको बस एक सिंपल से मोनो जैक की जरूरत पड़ेगी और आप इसको एक ऑडियो इंटरफेस में भी लगा सकते हैं। यानी देखिए कितना मल्टीपर्पज़ ये जो है माइक है। और मैं इसकी आज आपको टेस्टिंग दिखाने वाला हूँ। टेस्टिंग से पहले चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग देख लेते हैं। सो लेट्स मूव ऑन द वीडियो। सो दोस्तों ये देखिए, ये है बोया का माइक जो कि हमें मिल जाता है एक लेदर के पैक में। और ये रियल लेदर नहीं है, ये चाइनीज़ लेदर है यानी रेक्शन जिसको आप बोल सकते हैं। और ये देखिए गाइज, ये हमें बहुत ही लंबे वायर के साथ मिल जाता है, जिसकी कम से कम 10 मीटर से भी ज़्यादा लंबी वायर है। ये बहुत ही लंबा डिस्टेंस। और ये 3.5 mm जैक के साथ मिलता है। और इसका ये स्विचर है जिससे कि आप कैमरा और अपने स्मार्टफोन के साथ भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और ये देखिए, हम इसकी अगर कैप हटाए तो देख सकते हैं ये इस तरह का माइक जो हमें दिखता है। और यहाँ पर इसको आप कॉलर पे फिट कर सकते हो। और ये 3.5। और ये देखिए कैमरे में हमारा कैसे कनेक्ट होता है। हमें दो तरह के पोर्ट जो मिल जाते हैं, जो कि एक 3.5 mm का होता है माइक। अब इसको हम कैमरा में स्विच कर देते हैं तो ये हमारे DSLR के साथ कनेक्ट हो चुका है, तो अब हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। और हाँ गाइज, मैं आपको बताना भूल गया कि इसके साथ हमें एक जैक मिल जाता है जो कि है मोनो जैक, जिसकी मदद से हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं अपने ऑडियो इंटरफेस के साथ और रिकॉर्ड कर सकते हैं बोया माइक के थ्रू। आई होप आपको ये अनबॉक्सिंग पसंद आई होगी। चलिए हम इसका फटाफट से टेस्ट कर लेते हैं और टेस्ट में हमें क्या रिजल्ट मिलते हैं। मैं पहले तो आपको बता दूं, हमारे पास आज 3 तरह के माइक है। 3 तरह के माइक के साथ मैं आपको इसकी कंपैरिजन दिखा दूंगा और ये कितना नॉइस रिड्यूस करता है। यानी जो बाहर की सरसराहट की आवाज़ होती है, फालतू की ट्रैफिक वगैरह की आवाज़ होती है, हवा की आवाज़ होती है, उसको कितना रिमूव करता है, ये आज हम देखने वाले हैं। सो गाइस, हमारे पास आज 3 तरह के माइक है। एक है बोया का माइक जो कि मैंने कॉलर पे लगाया हुआ है। और अगर आपको ये खरीदना पसंद आ जाए तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आपको ये JBL RC जो है स्टूडियो माइक अगर ये खरीदना हो तो इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और 80D के बारे में तो आपने सुना ही होगा, जिससे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। 80D कैनन का 80D DSLR। सो गाइज, इस तीनों की आवाज़ मैं आपको सुनाने वाला हूँ, किस तरह के ये रिएक्ट करते हैं। सो गाइज, अभी जो आप आवाज़ सुन पा रहे हैं ये है बोया के माइक से, और ये मैं इसी से ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि मैंने अपना DSLR कम से कम 2 मीटर की दूरी पर रखा हुआ है, फिर भी हमें इसकी बहुत सारी जो वायर है देखिए यहाँ पर ये बच गई है। और यहाँ पर हमें इसके साथ एक ये मिल जाता है कनेक्टर टाइप, जो कि इस पे लिखा हुआ है कैमरा और स्मार्टफोन। सो गाइज, ये कैमरा और स्मार्टफोन के दोनों के साथ ही कंपेटेबल है। और गाइज अभी मैं स्विच करने वाला हूँ माइक के साथ, यानी ये जो स्टूडियो माइक है। आप गाइज अभी जो आप आवाज़ सुन पा रहे हैं ये है हमारे JBL RC02 कंडेंसर माइक्रोफोन की। अगर आपको ये खरीदना है तो इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो गाइज, इन दोनों में से आप कोई भी खरीद सकते हैं। सो गाइज, और अभी जो आप आवाज़ सुन पा रहे हैं ये है मेरे कैनन 80D की, जो कि अभी आप सुन पा रहे हैं 2 मीटर की दूरी पर ये कैमरा जो है रखा हुआ है। और मैंने थोड़ा जूम किया हुआ है इसलिए थोड़ा आपको पास से दिख रहा है। सो गाइज, आपको पता चल गया होगा कि ये किस तरह के रिएक्ट करते हैं और किस तरह की इनकी वॉइस है, किस तरह का इनका आउटपुट निकल के आता है, कितनी नॉइज रोकते हैं, कितनी नॉइज को आने देते हैं। सो अगर आपको खरीदना तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर के खरीद लीजिएगा, क्योंकि एफिलिएट लिंक है, हमारी भी थोड़ी मदद हो जाएगी, हमें भी थोड़ा सा कमीशन मिल जाएगा। और गाइज, हम ऐसे ही वीडियोस आपके साथ लाते रहेंगे। मैंने इसको बाहर जाकर भी टेस्ट किया था, वो वीडियोस मैं अभी आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि उसी के लिए मैं थोड़ी सी मेहनत कर रहा था वीडियो के लिए। क्योंकि गाइज यही एक रीज़न है कि मैं अपने चैनल पर इतना लेट वीडियोस डालता हूँ, क्योंकि गाइज थोड़ा सा मैं वीडियो में बिजी हूँ तो मैं टाइम नहीं निकाल पा रहा था। लेकिन आने वाले टाइम में बहुत ही जल्दी आपको बहुत सारे वीडियोस मेरे मिलने वाले, टेक्निकल से रिलेटिव, टेक्निकल फैक्ट्स, ये वो बहुत सारी वीडियोस मिलेंगे। अगर आप भी कुछ ऐसा वीडियोस देखना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए। और मैं जल्दी अपने चैनल पर लाइव भी आने वाला हूँ और गिव अवे वगैरह भी करने वाला हूँ। सो गाइज, प्लीज़ हमारे चैनल पर जल्द से जल्द जुड़ जाएँ। और गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।